Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, honorable ministers, distinguished guests, excellencies, ladies and gentlemen, I welcome you to this ceremony where we shall witness some shining examples of India-Egypt bilateral cooperation. These are by the way of exchange postal stamps, memorandums of understanding, memorandums of cooperation followed by press statement by two leaders. First, we shall witness the exchange of postal stamps to commemorate the 75 years of establishment of diplomatic relations between our two countries. This exchange will be on the Egyptian side by Dr. Amar Ahmed Samit Talat, Minister for Communication and Information Technology, and on the Indian side by Shri Ashwini Vaishnav, Minister of Railways, Communication and Electronics and Information Technology. Mr. Ministers, please. Thank you, Mr. Minister. We now have the Memorandum of Understanding on Cooperation in the Area of Cybersecurity between the Indian Computer Emergency Response Team and the Egyptian Computer Emergency Readiness Team. On the Egyptian side, we will have Dr. Amar Ahmed Samit Talat, Minister for Communication and Information Technology, and from the Indian side, Shri Ashwini Vaishnav, Minister of Railways, Communication, Electronics and Information Technology. Mr. Ministers, please. Thank you, Mr. Minister. Third, we have the Memorandum on Cooperation in the Field of Information Technology between India and Egypt. I may again request Dr. Amar Ahmed Samit Talat, Minister of Communication for Information Technology from Egypt, and Shri Ashwini Vaishnav, Minister of Railways, Communications and Electronics and Information Technology from India, to exchange the documents. Thank you, Mr. Ministers. Next, we have the Memorandum of Understanding in the Field of Culture. From the Egyptian side, we have Mr. Sameh Hassan Chokri, Minister of Foreign Affairs. From the Indian side, Shri G. Krishna Reddy, Minister of Culture, Tourism and Development of Northeastern Region. Mr. Ministers, please. Thank you, Minister. We next have the Memorandum on Cooperation in Youth Matters. From the Egyptian side, Mr. Sameh Hassan Chokri, Minister of Foreign Affairs, and from the Indian side, Shri Anurag Singh Thakur, Minister of Information, Broadcasting, and Youth Affairs and Sports. Next, we have the Memorandum of Understanding for Cooperation on Broadcasting between Prasar Bharati and National Media Authority of Egypt. From the Egyptian side, Mr. Sameh Hassan Chokri, Minister of Foreign Affairs, and from the Indian side, Shri Anurag Singh Thakur, Minister of Information and Broadcasting, Youth Affairs and Sports, will do the exchange, please. Thank you, Ministers. Ladies and gentlemen, this concludes the exchange ceremony. I now request the spokesperson of the Ministry of External Affairs to conduct the rest of the proceedings. Good afternoon, Your Excellency, His Excellency, Mr. Abdul Fattah Al-Sisi, President of the Arab Republic of Egypt, Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, Honorable Ministers, members of both delegations, distinguished guests, friends from the media. We will now have the press statements. May I now request Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi to make his remarks to the media. Sir, the floor is yours. Your Excellency, Rashtrapati Sisi, dono deshon ke mantrigan,
والأصدقاء في الإعلام. بعد يزيبد إن أود أن أرحب بفخامة الرئيس المصري. राष्ट्रपति सीसी कल हमारे गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। ये पूरे भारत के लिए सम्मान और हर्ष का विषय है। मुझे इस बात की भी खुशी है कि इजिप्ट की एक सैन्य टुकड़ी भी हमारे गणतंत्र दिवस में आकर भाग लेकर के परेड की शोभा बढ़ा रही है। फ्रेंड्स, भारत और मिस्र विश्व की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से है। हमारे बीच कई हजारों वर्ष का अनवरत नाता है। 4000 वर्षों से भी पहले गुजरात के लोथल पोर्ट के माध्यम से मिस्र के साथ व्यापार हुआ और विश्व में विभिन्न परिवर्तनों के बावजूद हमारे संबंधों में एक स्थिरता रही है और हमारा सहयोग निरंतर सुदृढ़ रहा है। पिछले कुछ वर्षों में हमारे आपसी सहयोग में और गहराई है और मैं इसका बहुत बड़ा श्रेय मेरे मित्र राष्ट्रपति सीसी के कुशल नेतृत्व को देना चाहूंगा। इस वर्ष भारत ने अपनी G20 अध्यक्षता के दौरान इजिप्त को अतिथि देश के रूप में आमंत्रित किया है, जो हमारी विशेष मित्रता को दर्शाता है। फ्रेंड्स, अरब सागर के एक छोर पर भारत है तो दूसरी ओर इजिप्त है। दोनों देशों के बीच सामरिक समन्वय पूरे क्षेत्र में शांति और समृद्धि के लिए मददगार है। इसलिए आज की बैठक में राष्ट्रपति सीसी और मैंने हमारी द्विपक्षीय भागीदारी को स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के स्तर पर ले जाने का निर्णय लिया है। हमने तय किया कि भारत इजिप्त स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के तहत हम राजनीतिक, सुरक्षा, आर्थिक एवं वैज्ञानिक क्षेत्रों में और अधिक व्यापक सहयोग का लॉन्ग टर्म ढांचा विकसित करें। भारत और इजिप्त दुनिया भर में हो रहे आतंकवाद के प्रसार से चिंतित है। हम एकमत है कि आतंकवाद मानवता के लिए सबसे गंभीर सुरक्षा खतरा है। दोनों देश इस बात पर भी सहमत हैं कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को समाप्त करने के लिए ठोस कार्रवाई आवश्यक है और इसके लिए हम साथ मिलकर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को सचेत करने का प्रयत्न करते रहेंगे। हमारे बीच सुरक्षा एवं रक्षा सहयोग बढ़ाने की भी अपार संभावनाएं हैं। पिछले कुछ वर्षों में हमारी सेनाओं के बीच ज्वाइंट एक्सरसाइज ट्रेनिंग एवं कैपेसिटी बिल्डिंग के कार्यों में उल्लेखनीय बढ़ोतरी हुई है। हमने आज की बैठक में अपने रक्षा उद्योगों के बीच सहयोग को और मजबूत करने और काउंटर टेररिज्म संबंधी सूचना एवं इंटेलिजेंस का आदान प्रदान बढ़ाने का भी निर्णय लिया। एक्सट्रीमिस्ट विचारधारा तथा रेडिकलाइजेशन को फैलाने के लिए साइबर स्पेस का दुरुपयोग एक बढ़ता हुआ संकट है। इसके खिलाफ भी हम सहयोग बढ़ाएंगे। फ्रेंड्स, कोविड महामारी के दौरान हमने हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर तथा ग्लोबल सप्लाई चेन पर जो दुष्प्रभाव पड़े उसको करीब से देखा। राष्ट्रपति सीसी और मैं इस चुनौतीपूर्ण काल में निकट संपर्क में रहे और दोनों देशों के आवश्यकता के समय एक दूसरे को तत्काल सहायता भेजी। आज हमने कोविड और उसके बाद यूक्रेन संघर्ष के कारण प्रभावित हुए फूड और फार्मा सप्लाई चेन को उस पर भी मजबूत करने की दिशा में व्यापक चर्चा की है। हम इन क्षेत्रों में आपसी निवेश
और व्यापार बढ़ाने की आवश्यकता पर भी सहमत हुई है। हमने मिलकर यह तय किया कि अगले 5 वर्षों हम अपने द्विपक्षीय व्यापार को $12 बिलियन तक ले जाएंगे। फ्रेंड्स, COP27 को सफलतापूर्वक होस्ट करने और क्लाइमेट के क्षेत्र में विकासशील देशों के हितों को सुनिश्चित करने के प्रयासों के लिए हम इजिप्ट की सराहना करते हैं। संयुक्त राष्ट्र तथा अन्य अंतर्राष्ट्रीय फोरम में भारत और इजिप्ट का लंबा और बेहतरीन सहयोग रहा। हम दोनों ही अंतर्राष्ट्रीय विवादों के समाधान के लिए डिप्लोमेसी और डायलॉग की आवश्यकता पर भी सहमत हैं। मैं एक बार फिर आपका और आपके डेलीगेशन का भारत में हृदयपूर्वक स्वागत करता हूं। मैं आपको और इजिप्ट के लोगों नए साल की शुभकामनाएं भी देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। شكرا جزيلا والآن وجه الدعوة إلى فخامة الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي ليلقي كلمته. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزي السيد ناريندرا مودي. His Excellency شري ناريندرا مودي جي بھارت کے ماننیہ پردھان منتری مصر اور بھارت پکش کے منتری اور ورشت ادھیکاری یہ میرے لئے بہت خوشی کی بات ہے کہ بھارت راج کی میری یہ یاترا مہامہم پردھان منتری شری ناریندرا مودی جی سے ملے نمنترن پر ہو رہی ہے کل گلتنتر دیوس میں کے سماروہ میں میں بھاگ لوں گا ذلك اليوم الذي بدا فيه العمل بدستور جمهوريه الهند جس پر 1950 میں بھارت گن راج کا استدشن کے سمبیدھان لاگو ہوا تھا حلقہ جدیدہ آپ کا مہان دیش اس مہان اتہاس کی ایک اہم کڑی کو سیلیبریٹ کر رہا ہے وتوجہ بشکل سید رئیس الوزراء میں پردھان منتری جی کا بھاو وعلى کرم الضیافه وحسن الاستقبال والذي يعبر بصدق عن العلاقات الاخويه الممتده والحافله بين بلدينا وشعبينا حيث نحتفل هذا العام بمرور 75 عاما على تدشينها. السيدات والسادة، لقد استعرضنا خلال المباحثات ما وصلت إليه العلاقات بين البلدين في المجالين التجاري والاستثماري والدفاعي، حيث أكدنا مواصلة العمل لزيادة حجم التبادل التجاري وتعظيم الاستفادة المشتركة من القدرات والمزايا الإنتاجية والتصديرية للبلدين كي نستجيب للأولويات الاقتصادية والاجتماعية للشعبين المصري والهندي. كما أوضحت لدولة رئيس الوزراء الفرص والحوافز والمزايا الاستثمارية المتاحة في مصر والإجراءات التي تتخذها الحكومة لتحفيز الاستثمار الخارجي وعربت له عن تطلعنا मैंने प्रधानमंत्री को मिस्र में उपलब्ध निवेश के अवसरों प्रोत्साहनों और लाभों और सरकार द्वारा विदेश निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए किए गए उपायों के बारे में भी बताया। मैंने इन्हें विभिन्न क्षेत्रों में भारतीय निवेश बढ़ाने की अपनी आकांक्षा जाहिर की है, उनके सामने जाहिर की है। खासतौर से सुएस नहर इकोनॉमिक जोन में विशेष रूप से हमने भारतीय कंपनियों के अंदर जो मिस्र में पहले से काम कर रहे हैं, हमने उनके प्रेजेंस को मजबूत करने के बारे में उनका जज्बा देखा है। बहुत सारी भारतीय कंपनियां इसमें आशाजनक क्षेत्रों में, प्रॉमिसिंग क्षेत्रों में निवेश करने के बारे में बहुत गहरी दिलचस्पी रखती हैं। दूसरी ओर हमारे दृष्टिकोण विभिन्न क्षेत्रों में मौजूदा सहयोग को बढ़ावा देने और नए क्षेत्रों में साझेदारी की और को बढ़ाने पर हम सहमत हुए हैं, जिसमें रिन्यूएबल एनर्जी विशेष रूप से ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन के क्षेत्र में सहयोग शामिल है। हम कई अपने क्षेत्रों मुख्य रूप से निवेश, उच्च शिक्षा, रसायन और दवा उद्योग, सूचना और संचार टेक्नोलॉजी और साइबर सुरक्षा में हमारे बीच सार्थक सहयोग को मजबूत कराने पर हम दोनों सहमत हुए। मैंने प्रधानमंत्री जी को नियमित चैनल बनाने की जरूरत पर मुकम्मल दिया, जो दोनों देशों में सफल अनुभवों और इनिशिएटिव से संबंधित अनुभवों को के ज्ञान को आदान प्रदान को प्रोत्साहन देगा। विशेष रूप से स्थानीय उद्योग, छोटे और मध्यम उद्योग के विकास के संदर्भ में नागरिकों के लिए
एक डिजिटल लाइफ मुहैया करने और उनके जीवन स्तर को बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान अदा करेगा। ये भी कोई रहस्य की बात नहीं है कि मिस्र और भारत दोनों प्राचीन सभ्यताएं हैं जिनकी जड़ें इतिहास में पिवस्त हैं और इसीलिए हम दोनों देशों में सांस्कृतिक कार्यक्रमों में पारस्परिक भागीदारी के माध्यम से सांस्कृतिक स्तर पर संबंधों और रिश्तों को मजबूत करने के और दोनों लोगों के बीच संचार के साधनों को सुविधाजनक बनाने के महत्व पर हम लोगों ने जोर दिया। विशेष रूप से काहिरा और नई दिल्ली के बीच कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए फ्लाइट की तादाद बढ़ाने के बारे में भी हमने बातचीत की। हमने महामहिम प्रधानमंत्री जी को कहा है कि हम मिस्र में ज्यादा से ज्यादा भारतीय टूरिस्ट को देखना चाहते हैं, उनको स्वागत करना चाहते हैं। रक्षा सहयोग आज की वार्ता के एजेंडे में शामिल था। इस क्षेत्र में सहयोग बढ़ाना दोनों देशों के बीच रणनीतिक संबंध शुरू करने की आम इच्छा का सबसे अच्छा प्रमाण है। जैसा कि हमने इस क्षेत्र में सहयोग को गहरा करने के लिए सामान्य संयुक्त अभ्यास अनुभवों के आदान प्रदान और अतिरिक्त क्षितिज का पता लगाने के लिए काम जारी रखने की पुष्टि की है। मेरे और प्रधानमंत्री जी के बीच क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आम हित के सबसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर गहरी और उपयोगी चर्चा हुई है। उनमें से सबसे महत्वपूर्ण वैश्विक आर्थिक संकट और विशेष रूप से विकासशील देशों पर उनके प्रभाव हैं। हमारे अनुमान इस तथ्य से मेल खाते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव वाले बार बार आने वाले संकटों ने एक बार फिर मित्र देशों के बीच अपनी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए संयुक्त कार्रवाई के महान मूल्य को प्रदर्शित किया है, ताकि इन संकटों के उत्पन्न चुनौतियों का सामना बेहतर तरीके से कर सकें। हमने आतंकवाद का मुकाबला करने और चरमपंथी विचारधारा का सामना करने के आदर्श तरीकों पर भी चर्चा की। इस संबंध में हमारा एक सामान्य दृष्टिकोण है जो यह है कि एक साथ सहयोग से हिंसा को खत्म करने की मदद मिलेगी, क्योंकि हिंसा, आतंकवाद और चरमपंथी विचारधारा का प्रसार एक वास्तविक खतरे का प्रतिनिधित्व करता है। मैंने प्रधानमंत्री के साथ शर्म और शेख में COP27 सम्मेलन के महत्वपूर्ण परिणाम की भी समीक्षा की, विशेष रूप से जलवायु परिवर्तन से होने वाले नुकसान और नुकसान के वित्त पोषण के लिए एक कोष की स्थापना के संबंध में, विशेष रूप से विकासशील देशों में जहां बुनियादी ढांचे की कमी है जो कि जलवायु परिवर्तन के प्रभाव का सामना करने में असमर्थ है। मैंने प्रधानमंत्री जी को वर्ष 2023 के लिए भारत के G20 समिट की मेजबानी में होने वाले सभा में भाग लेने के लिए आमंत्रण देने के लिए अपना आभार प्रकट किया और धन्यवाद दिया है और उन्हें आश्वासन दिया है कि मिस्र एक रचनात्मक दिशा में वार्ता को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास में कोई भी कसर नहीं छोड़ेगा। दक्षिण के देशों की आकांक्षाएं और ऊर्जा संकट, जलवायु परिवर्तन, भोजन की कमी, विकास के लिए वित्त पोषण की कमी और विकासशील देशों द्वारा बकाया ऋण के संचय का सामना करने के लिए प्रभावी तरीकों की अनुमति देना, ये ऐसे मुद्दे हैं जिनमें हमें अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक वातावरण में स्थिरता और संतुलन बहाल करने के प्रयास में अपने मुझे अब भी 2015 में न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा के मौके पर प्रधानमंत्री जी के साथ मेरी पहली मुलाकात अच्छी तरह से याद है। मैं उस बैठक से इस दृढ़ विश्वास के साथ निकला था कि भारत गणराज्य आपके नेतृत्व में आधुनिकीकरण और विकास में तेजी के अनुभव कर रहा है करेगा। इस पहली बैठक के बाद से हमारे दोनों देशों के बीच संबंधों के भविष्य के बारे में मेरे मन में बहुत आशा है और उम्मीद करता हूं कि भारत आगे बढ़ता रहेगा। और आखिर में माननीय प्रधानमंत्री जी को मैं काहिरा में आने उन तशरीफ लाने के मैं दावत देता हूं ताकि हम रचनात्मक वार्ताओं को पूरा कर सकें और जो हमारे रिश्ते हैं उनको हम स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में यकीनी तौर पर बदल सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। हम दुआ करते हैं कि भगवान का गॉड्स पीस एंड ब्लेसिंग्स बी ऑन यू ऑल। थैंक यू वेरी मच। दैट कंक्लूड्स द प्रेस स्टेटमेंट्स। प्लीज रिमेन सिटिंग व्हाइल द डिग्निटरीज वहां से इंतहा बिना इला